दोस्तों आज अपने पास ये एक एलजी कंपनी की टीवी है। और इसमें प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि इसका साउंड आता है। देखिए हमने इसे यहाँ पावर लगा दिया है। साउंड आएगा लेकिन पिक्चर नहीं आएगा। हमने लीड वगैरह लगा लिया है, आवाज़ सुन सकते हैं। साउंड इसका चल रहा है, जो भी प्रोग्राम आ रहा है इसमें। ठीक है, चलिए इसको ओपन करके देखते हैं आखिर क्या समस्या है कि बस आवाज़ है और पिक्चर नहीं। ठीक है, तो फटाफट से इसको ओपन करते हैं। और मेरे हिसाब से दोस्तों ये एलजी की ओरिजिनल नहीं है, लोकल है, क्योंकि इसमें मुझे लगता है कि पीसीबी इसमें चेंज हो चुकी है, इसका प्लेट। ठीक है, तो चलिए इसको खोल के देखते हैं, जो भी पीसीबी है उसको हम सही करते हैं। ठीक है, तो फटाफट से इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर इसकी स्क्रू को खोल लिया है। बॉडी को आराम से पीछे की तरफ खींचते हैं और देखते हैं कोई लॉकिंग सिस्टम। तो यहाँ पर ये जैक इसका लगा हुआ है, इस जैक को निकाल लेते हैं। जो एबी का जैक पीछे लगाया रहता है। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें छोटी वाली की जगह बड़ी वाली पीसीबी, जो चाइना वाली लोकल वाली, ठीक है, लोकल मार्केट में ही चलती है दोस्तों। तो आइए देखते हैं आखिर क्या समस्या है और इसको हम कैसे चेक करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमको इसको अब सीरीज में लगा के चेक करना है। अभी तक हमने इसको डायरेक्ट चेक किया था, लेकिन अब हम इसको टेस्टिंग अपना सीरीज बोर्ड से शुरू करेंगे, क्योंकि कोई भी काम रिपेयरिंग का सीरीज में। ठीक है, तो टीवी अपनी हमने लगा दी है पावर में, ये देख सकते हैं सीरीज वाले बोर्ड में। ठीक है, और यहाँ से हम एक वायर अपना मीटर का ग्राउंड पे कर लेते हैं। मीटर को 200 वोल्ट की रेंज पे, डीसी वोल्ट की रेंज पे रखते हैं। इस वायर को फंसा लेते हैं यहाँ पर, इस वाले वायर में। ठीक है, ये हो गया। और इसके बाद थोड़ा सा वायर मेरा फंसा हुआ है यहाँ पर, इसको मैं निकालता हूँ। ओके, तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि 110 की सप्लाई आखिर बन रही है या नहीं। 110 वाली, ये अपना डायोड पे हम सप्लाई चेक कर रहे हैं यहाँ पर। तो 112 वोल्ट की हमको सप्लाई मिल रही है। ठीक है, और टीवी ऑन है या नहीं, इसको चेक करने के लिए सबसे सिंपल सा रास्ता है कि हमको 180 बनना चाहिए यहाँ पर। इसके बेस पर अगर हम पहला पॉइंट ये देखें, तो यहाँ पर हमको 180 वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप हमको 0 वोल्ट। तो इसका मतलब कि दोस्तों यहाँ बीच में एक रेजिस्टेंस लगा रहता है। जैसे ये देखिए, एक रेजिस्टेंस मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। टीवी ऑन है दोस्तों, मतलब पावर चालू है। ये रेजिस्टेंस है 2.2 ओम का। और यहाँ पर देखिए 112 वोल्ट की सप्लाई है। और रेजिस्टेंस के हमने इस तरफ चेक किया है, अब हम इसको इस तरफ चेक करेंगे, यहाँ पे सप्लाई है या नहीं। तो ये देखिए, फिर वही हाल, 0 वोल्ट। तो इसका मतलब कि ये बीच में ये रेजिस्टेंस खराब है। ठीक है, अब इस रेजिस्टेंस का खराब होने का रीजन भी कुछ होता है दोस्तों। क्यों खराब होता है ये, क्योंकि देखिए कुछ ना कुछ शॉर्टिंग होगा, तभी रेजिस्टेंस एक फ्यूज की तरह काम करके खराब हो जाता है। ठीक है, तो इसको खराब होने का रीजन दोस्तों ये है कि इसका जो आउटपुट ट्रांजिस्टर है, जब ये खराब होता है तो ये ऑटोमेटिक खराब हो जाता है। तो हम आपको आउटपुट ट्रांजिस्टर चेक करके बताते हैं ये सही है या खराब। ये आउटपुट ट्रांजिस्टर ना रहा, ये शॉर्ट होता है तो यहाँ पर ये ओपन हो जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले इसको चेक करते हैं कि ये ओपन है, मतलब शॉर्ट है या नहीं। रेजिस्टेंस मान लीजिए ओपन हो गया है, लेकिन ट्रांजिस्टर चेक करते हैं अपना, जो 1803 लगा हुआ है यहाँ पर। थोड़ा सा कैमरे को पीछे करते हैं, और ताकि साफ दिख पाए आपको सब कुछ। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमको ये 46 पॉइंट की रीडिंग आ रही है, जो कि हमको यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे 500-600 की रीडिंग आनी चाहिए। तो वो भी एक तरफ से, दोनों तरफ से नहीं आएगी। ठीक है, और ये रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो 0 0 आना, 0 आएगा, क्योंकि ये देखिए, मतलब ये रेजिस्टेंस हमको डायोड का रीडिंग दे रहा है, जो कि यहाँ पे बीप आनी चाहिए थी। यहाँ पे बीप नहीं आ रही है। ठीक है, तो ये रेजिस्टेंस ओपन है और ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। ठीक है, तो दोनों को निकाल लेते हैं और दोनों पहले नया लगाते हैं, फिर उसके बाद देखेंगे कि ये क्यों खराब हुआ है, मालूम हो जाएगा हमको। अगर दोबारा से खराब होगा तो हमको खोजना पड़ेगा कि आखिर क्या दिक्कत है, क्यों बार बार खराब हो रहा है। ठीक है, तो पहले तो हम लगा के देखेंगे और शॉर्टिंग वगैरह चेक करेंगे। ठीक है, तो पहले तो यहाँ पर रांगा साफ कर लेते हैं दोस्तों। ठीक है, ट्रांजिस्टर भी निकाल लेते हैं बाहर।
दोस्तों यहाँ पर हमने अपना आउटपुट ट्रांजिस्टर और ये अपना 1803 आउटपुट ट्रांजिस्टर और 2.2 ओम का रेजिस्टेंस हमने निकाल लिया है। तो इसकी जगह अब एक दूसरा हम लगा के देखते हैं और लगाने के बाद ही मालूम होगा कि इसमें और कुछ दिक्कत है या नहीं। ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले कि इस पे और चेक कर लेते हैं कहीं पे और कुछ शॉर्टिंग तो नहीं है। इसी पर बिना लगाए बस यही चेक कर लें, उसके बाद फिर लगा के देखेंगे। ठीक है, तो ऐसे पे रीडिंग नहीं आनी चाहिए। ठीक है, तो ये अपना सही है। तो इसको अब लगा के हम देखते हैं, एक 2.2 ओम या 1 ओम जो भी हो। ठीक है, 2.2 1 ओम ये सब चलेगा आराम से। तो इसको हम लगा लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं 1 ओम का 2 वाट में रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ। ठीक है, लगा लेता हूँ मैं। दोस्तों ये हम एक अपना आउटपुट ट्रांजिस्टर 1803, ठीक है, इसको लगा लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना आउटपुट ट्रांजिस्टर और ये रेजिस्टेंस 1 ओम का लगा लिया है। तो आइए अब हम चेक करते हैं क्या कहता है अपना टीवी, ऑन होता है या फिर कुछ और नखरे दिखाती है। ठीक है, तो सबसे पहले तो इसको लगाते हैं पावर में, हम सीरीज में ही लगाते हैं। तो यहाँ से मैं इसको पावर लगा रहा हूँ। तो यहाँ पर पावर लगाने के बाद अगर टीवी ऑन होगी तो हल्का हल्का सीरीज बल्ब बल्ब जलना चाहिए। तो ये देख सकते हैं 200 वाट का बल्ब है, बहुत हल्का जल रहा है। ठीक है, इसका मतलब पिक्चर भी आगे आ चुका होगा। डिस्प्ले चलते हैं, देख सकते हैं डिस्प्ले अपना ऑन है। और सीरीज बल्ब भी काफ़ी ज़्यादा मतलब लोड नहीं ले रहा है, इसका मतलब टीवी पे लोड नहीं है। अगर लोड होता तो दिक्कत करता। देखें हीटिंग, तो हीटिंग भी नहीं है। तो ख़राब होने का रीज़न अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें किसी न किसी कारणवश ख़राब हुआ होगा। ठीक है, क्योंकि और कोई कमी तो दिख नहीं रही है। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों कि टीवी चलते चलते अगर कुछ कभी योग पायल में अगर कभी कमी रहती है इस पायल में, जैसे अंदर इसके शॉर्टिंग हो थोड़ी बहुत, स्पार्किंग की हो, तब भी ये आउटपुट ट्रांजिस्टर खराब होता है। लेकिन अगर बार बार ये केस हो तो हमको ये चेक करना पड़ता है, और ये हमको पीएफ चेक करना पड़ता है, जो 2000 वोल्ट वाला पीएफ होता है। ठीक है, तो अपना अभी तक तो प्रॉब्लम ठीक है। मैंने आपको बताया था कि टीवी ऑन है कि नहीं, उसको चेक करने का सिंपल वे मैंने बताया था। तो मान लीजिए अगर आपका पिक्चर नहीं आ रहा है आगे और टीवी ऑन है कि नहीं उसको आप देखना चाहते हैं, तो सिंपल तरीका, सबसे पहला कि फिलामेंट जलना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ इसमें गन में एक हल्की लाल लाइट जल रही है। और मान लीजिए ये भी ना जले और टीवी लगे आपको ऑन है, तो उसको चेक करने का सबसे आसान तरीका, 180 अगर आपका बन गया समझ लीजिए टीवी ऑन है। तो देखिए यहाँ पर 180 वोल्ट की सप्लाई अगर मैं चेक करूँ तो मीटर पे आप देख सकते हैं 200 वोल्ट पे हमने किया हुआ था, प्लस जा रहा था। तो देख सकते हैं 207 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पे हमको मिल रही है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा फिल्ट्रेशन हो रहा है। तो 207 वोल्ट की सप्लाई हमको मिली यहाँ पर। तो इसका मतलब टीवी ऑन है। अगर टीवी ऑन न होती तो यहाँ पे जो 110 वाली सप्लाई आती है यहाँ पर भी उतनी ही सप्लाई आती है। ठीक है, तो अब इसका हम एक लास्ट वीडियो आपको दिखा देते हैं जो टीवी को चेक करने का मतलब पिक्चर के साथ वाला होगा। ठीक है, तो इसको मैं अब पैक करता हूँ दोस्तों। ठीक है, पावर वगैरह निकाल लेता हूँ क्योंकि लोड वगैरह बिल्कुल नहीं है, हीटिंग भी नहीं है, इतनी देर चला कुछ नहीं, हीटिंग जरा सा भी नहीं है। तो यहाँ पर मैं सभी जैक को लगा लेता हूँ। ये मान लीजिए स्पीकर का जैक है, इसको लगा लेता हूँ। और ये अपना रिमोट का। ठीक है, पीसीबी तो अंदर सही से जाएगी नहीं क्योंकि इसमें जो पीसीबी होती है खड़ी वाली पीसीबी होती है। तो अब हम इसको यहाँ पर बैक साइड में बस पीसीबी को डाल देते हैं क्योंकि फ्रंट से बहुत मुश्किल मुझे लग रहा है। देखते हैं फिलहाल कैसे टाइट होता है ये। जैसे टाइट था वैसे ही टाइट करेंगे, लॉकिंग सिस्टम तो इसमें है नहीं। तो ठीक है दोस्तों, मैं इसको पैक कर लेता हूँ फिर आपको इसकी टेस्टिंग दिखाता हूँ। देखिए आपको पैक करने में दिक्कत हो रही हो तो मैं आपको ये तरीका ही बताता हूँ। टीवी को इस तरीके से जैसे मैं पलट लिया हूँ, मेरा तो अधिकतर जब दिक्कत होता है मुझे टीवी पैक करने में तो मैं यही तरीका अपनाता हूँ। हो सकता है आपके काम में आ जाए, इसलिए मैंने सोचा आज को आपको ये भी तरीका मैं दिखा दूँ। अब पीसीबी को हम सेट कर लेंगे आराम से। ठीक है, बॉडी को उठा के आगे से उठा लिया, पीछे साइड से बस बैठाएंगे। पीछे बैठ गया तो आगे अपने आप बैठ जाएगा आराम से। ये वायर भी बैठा लेते हैं। ऐसे दोस्तों ये आराम से जो है पीसीबी अपनी बैठ जाती है। ठीक है, बैठ गई बॉडी। थोड़ा सा पीसीबी ऊपर ही है क्योंकि इसमें का तो है नहीं, पीसीबी है, जैसे तैसे बस बैठाया गया है। टेस्टिंग आपको दिखा देते हैं। फिलहाल अब मैं इसको डायरेक्ट लगा रहा हूँ।
ठीक है, डायरेक्ट लगा दिया। और ऑडियो वीडियो का जैक मैंने लगा ही दिया था, बस पीछे से इनपुट कर देते हैं इसको। तो ये आप देख सकते हो पिक्चर अपना बिल्कुल फर्स्ट क्लास आ चुका है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नए वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद दोस्तों।